पहले में ही ये तेलुगु में दिया. So many people wants to हिंदी एंड इंग्लिश. मेरे को हिंदी थोड़ा थोड़ा आता. ये फॉल्ट्स आए तो लैंग्वेज में माफ़ कर दीजिए. नाउ वी विल स्टार्ट इन लेसन नंबर 1. लैपटॉप वोल्टेजेस. किसी भी लैपटॉप मदरबोर्ड में 3 टाइप्स वोल्टेजेस आता. ये ऑलवेज वोल्टेज और ऑक्सिलरी वोल्टेज और AL वोल्टेज. ये 12 वोल्ट्स एंड 5 वोल्ट्स 3.3 वोल्ट्स. पावर बटन प्रेस करने के विदाउट प्रेसिंग पावर बटन ये वोल्टेजेस आता. विदाउट प्रेसिंग पावर बटन ये वोल्टेजेस आता. ये एडाप्टर दिए तो ये वोल्टेजेस आता. ये बैटरी कनेक्ट करे तो ये वोल्टेजेस आता. बैटरी से 12 वोल्ट्स आता. एडाप्टर से 18 वोल्ट्स ऐसा आता. ये दोनों ये किसी भी लैपटॉप मदरबोर्ड में 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स रेगुलेटर ऐसे आता. ये 12 वोल्ट्स ये आईसी दिए तो ये दोनों ये आईसी से बाहर आता. सस्पेंड वोल्टेज. इसमें ये S5, S4, S3 स्टेट्स आता. इसमें पावर बटन प्रेस करने के बाद ये वोल्टेजेस आता. ये वोल्टेजेस विदाउट प्रेसिंग पावर बटन आता. प्रेस करने के बाद ये वोल्टेजेस आता. 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स एंड मेमोरी आईसी. ये DDR1 यूज़ करे तो 2.5 वोल्ट्स आता. DDR2 1.8 वोल्ट्स. DDR3 1.5 वोल्ट्स. ये पावर ऑन वोल्टेज और रन वोल्टेज S0 स्टेट. ये स्टेट में पूरा वोल्टेजेस पूरा आईसीस को आता. अभी ये लेसन में टुडे लेसन ऑक्सिलरी वोल्टेजेस लेरा और ऑलवेज वोल्टेज ये 3 वोल्टेजेस देखेंगे अभी. ये डीसी जैक, ये बैटरी कनेक्टर, ये 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स रेगुलेटर आईसी. डीसी एडाप्टर ये डीसी जैक को कनेक्ट करे तो इसमें से वोल्टेज फेट्स द्वारा थ्रू फेट्स ये वोल्टेज ये 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स आईसी को आता. बैटरी से ये 12 वोल्ट्स डीसी फेट द्वारा थ्रू फेट ये 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स रेगुलेटर आईसी को आता. डीसी जैक से 14 वोल्ट्स टू 18 वोल्ट्स आता. ये बीच में ये 14 वोल्ट्स 18 वोल्ट्स ये आईसी का आता. बीच में 2 फेट्स आता. बैटरी कनेक्टर से ये वोल्टेज 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स रेगुलेटर आईसी का आता. ये बीच में एक फेट आता. ये वोल्टेज आने के बाद शट डाउन पिन है तो ये पिन को 3 वोल्ट्स वोल्टेज आता. ये वोल्टेज आए तो ये दोनों वोल्टेज बाहर आता. ये दोनों वोल्टेजेस बाहर आता. ये वोल्टेजेस का पूरा ऑलवेज वोल्टेज ऑक्सिलरी वोल्टेज AL वोल्टेज कहता है. ये डीसी जैक, दिस इज द डीसी जैक पाथ. ये बैटरी पाथ. ये दोनों फॉल्ट आए तो डीसी जैक से एडाप्टर से काम नहीं करता मगर बैटरी से काम करता. ये फॉल्ट आए तो डीसी बैटरी से नहीं काम करता, एडाप्टर से काम करता. ये गए तो ये इसमें फॉल्ट आए तो ये दोनों नहीं काम करता. ये वोल्टेज आए तो ऑलवेज वोल्टेज इज ओके. दिस इज द फर्स्ट स्टेप. ऐसा देखना पड़ता पूरा लैपटॉप में. डीसी जैक से 8 पिन फेट को आता. अभी सर्किट में देखेंगे. ये DV2000 इंटेल मदरबोर्ड. इसमें ये सर्किट में 47 पेजेस है. ये सर्किट LQV77.com ये वेबसाइट से डाउन कर एंड 4share.com. I will give this type circuits nearly 10.
इन ऑनलाइन क्लासेस का ऑनलाइन क्लासेस में ऐसा 10 सर्किट देता हूँ. क्या हो, इफ़ यू वांट एनी सर्किट आई विल गिव लिंक, प्लीज यू विल डाउनलोड दैट सर्किट आल्सो. नाउ 5 वोल्ट्स एंड 3.3 वोल्ट्स कैसा आता, ऑलवेज वोल्टेज विदाउट प्रेसिंग पावर बटन कैसा आता अभी सर्किट से देखेंगे. इधर 47 पेजेस है. ये सिस्टम DC to DC TPS 51120, ये IC 5 volts and 3.3 volts regulator IC TPS 51120, input DC bat out, output 5 volts and 3.3 volts, S3 and S5. पहले बोले ना states, I will explain these states in the chapter. Next, this is input DC bat out, this is output pins. अभी सर्किट में देखेंगे. ये DC सॉकेट, ये फेट काया, DC सॉकेट से वोल्टेज ये फेट काया, ये DC सॉकेट यहाँ से फेट का आता 8 पिन फेट को, ये DC इन जैक, ये DC इन जैक. पिन नंबर 1 2 3 4 5, पिन नंबर 1 2 3 4 5, 1 अलग कनेक्शन. पिन नंबर 2 3 ग्राउंड, पिन नंबर 1 ये, पिन नंबर 2 3 ये ग्राउंड, ये पूरा ग्राउंड. पिन नंबर 4 and 5, पिन नंबर 4 and 5, दिस इज DC इन जैक, दिस इज DC इन जैक. पिन नंबर 4 and 5 सप्लाई, ये सप्लाई यहाँ से यहाँ आता, ये वोल्टेज U58 को आता. ये DC जैक से वोल्टेज 4 and 5 पिन से वोल्टेज 14 to 18 वोल्ट्स ऐसा आया. ये पिन नंबर 1 2 3 ये सोर्सेस का आया, जस्ट लाइक एमिटर. G ये गेट पिन नंबर 4, पिन नंबर 5 6 7 8 ये ड्रेन, जस्ट लाइक कलेक्टर. ये सोर्स को वोल्टेज दिए तो गेट को वोल्टेज देने के बाद ये ड्रेन्स को वोल्टेज बाहर आता. ये इनपुट सोर्सेस पिन नंबर 1 2 3 इनपुट, पिन नंबर 5 6 7 8 आउटपुट. ये गेट को देने के बाद वोल्टेज आएगा. ये वोल्टेज ऐसा दिया, ये ग्राउंड वोल्टेज. ये PNP टाइप IC, ये ग्राउंड करने के बाद ये वोल्टेज बाहर आता. इसमें 14 वोल्ट्स दिए तो 14 वोल्ट्स आता, 18 वोल्ट्स दिए तो 18 वोल्ट्स आता. ये वोल्टेज इनपुट वोल्टेज, ये वोल्टेज देने के बाद ये 4th पिन को वोल्टेज देने के बाद यहाँ बाहर वोल्टेज आता, ये पिन्स को आता. यहाँ 14 वोल्ट्स टू 18 वोल्ट्स आता. ये पिन को 5 वोल्ट्स देने के बाद ये वोल्टेज बाहर आता. इसमें ज़्यादा वोल्टेज आए तो ये वोल्टेज नहीं आता. ये देखिए इधर, ये U58, ये U58, Q19 इधर देखिए, Q19 ये C, ये रेसिस्टर, ये Q19, ये Q19, ये Q18, ये Q18, ये Q18, ये दोनों रेसिस्टर्स. ये एडाप्टर ऑफ 3 वोल्ट्स आए तो यहाँ से वोल्टेज नहीं आता बाहर. ये शॉर्ट है तो भी वोल्टेज नहीं आता. यहाँ वोल्टेज आने के बाद यहाँ वोल्टेज नहीं आया तो ये 4th पिन देखना पड़ता. तो ये पूरा देखना पड़ता, ये पूरा कंपोनेंट्स देखना पड़ता. ये ट्रांजिस्टर, ये ट्रांजिस्टर. यहाँ वोल्टेज आए तो ये पूरा ठीक है. यहाँ 14 वोल्ट्स आता, ये 5 वोल्ट देने के बाद ये वोल्टेज आता. AD प्लस बोले तो एडाप्टर प्लस वोल्टेज. अभी देखेंगे. यहाँ ज़्यादा वोल्टेज दिए तो आए तो ये वोल्टेज बाहर नहीं आता. ये देखेंगे. इधर देखिए पिन नंबर 1 2 3, पिन नंबर 1 में वोल्टेज देखो 2 3 14.25 वोल्ट्स आया. इधर 14.25 वोल्ट्स आया. और पिन नंबर 4 गेट, ये गेट को 5 वोल्ट्स दिए तो यहाँ वोल्टेज आता. पिन नंबर 4 4.45 वोल्ट्स आया ये गेट में. इधर देखिए पिन नंबर 5 6 7 पूरा मिला का आया ना. यहाँ से वोल्टेज बाहर आया.
14.5 वोल्ट्स, यहाँ 14.5 वोल्ट्स आया। सो ये ठीक है। यहाँ वोल्टेज देखेंगे, ये ट्रांजिस्टर दोनों 13.6 वोल्ट्स आया, ये 19 Q19 में 14.25 वोल्ट्स आया, 4.5 वोल्ट्स आया। ये पिन से 4.5 वोल्ट्स ऐसा आता, ये यहाँ से यहाँ आता। अभी ये ट्रांजिस्टर, ये 0 वोल्ट्स, यहाँ भी 0 वोल्ट्स, यहाँ 0 वोल्ट्स, ये 4.5 वोल्ट्स आता, इसमें 4.5 वोल्ट्स, ये नहीं 13.5 वोल्ट्स आता, 13.69 वोल्ट्स आया। यहाँ 4.5 वोल्ट्स అంటే 5 वोल्ट्स दिए तो यहाँ से वोल्टेज यहाँ आता, इधर वोल्टेज आता। यहाँ 14 वोल्ट्स आए तो इधर वोल्टेज नहीं आता। ये 5 वोल्ट्स दिए तो वोल्टेज आता, 14 वोल्ट्स आए तो यहाँ वोल्टेज नहीं आता। अभी देखेंगे, इधर शॉर्ट है तो ये शॉर्ट है तो उधर 14.5 वोल्ट 14 वोल्ट्स आता, इधर वोल्टेज नहीं आता। अभी देखेंगे इधर पिन नंबर 1 वोल्टेज, पिन नंबर 1 ये पिन नंबर 1 14.25 वोल्ट्स, पिन नंबर 5 and 6 7 8, पिन नंबर 5, पिन नंबर 5 6 7 8 दोनों मिला का पूरा मिला के आया 5 6 7 8। नो वोल्टेज एट दिस पॉइंट, नो वोल्टेज। यहाँ वोल्टेज है, पिन नंबर 1 2 3 इनपुट वोल्टेज ओके, नो आउटपुट वोल्टेज एट 5 6 7 8 पिन्स। यहाँ ज़्यादा वोल्टेज आया तो ये वोल्टेज नहीं आता, इधर ज़्यादा वोल्टेज 4th पिन में ज़्यादा वोल्टेज आया तो ये दोनों देखना पड़ता। ये अभी मैं शॉर्ट करा, ये दोनों ये ऐसे शॉर्ट करे तो यहाँ ज़्यादा वोल्टेज आता, ये वोल्टेज बाहर आता। अभी देखेंगे इधर ज़्यादा वोल्टेज आता, 5 वोल्ट्स आना इधर, मगर ज़्यादा वोल्टेज आता, देखना अभी देखना। पिन नंबर 4 ये पिन नंबर 4, ये पिन नंबर 4 में देखो 14.25 वोल्ट्स 14 यहाँ 5 वोल्ट्स आना, मगर 14.28 वोल्ट्स आया, इसलिए इधर नहीं आया। यहाँ वोल्टेज आने के बाद यहाँ वोल्टेज नया आया तो गेट पिन्स देखना पड़ता, ये दोनों देखना पड़ता, ये दोनों देखना पड़ता। ये वोल्टेज आया तो AD प्लस, यहाँ से वोल्टेज चार्जर पेजेस को जाता।